कितना काला इंजन ऑयल निकला है, बहुत दिनों बाद करवाया ना। गुड मॉर्निंग गाइस। आज सुबह से नहीं, कल रात से बारिश बारिश बारिश। आज भी बारिश है। बाइक ठीक करने जाऊंगा, सोचा अभी तो थोड़ी देर के लिए रुका है बारिश, देखता हूँ। मतलब 10 दिन से नहीं हो रहा है, 10 दिन से ही सोच रहा हूँ मैं बाइक ठीक कराऊंगा, बाइक ठीक कराऊंगा। अभी मेरे फोन में अचानक से ऐसे लाइन एक आ गया, पता नहीं कैसे। उसे इस सर्विस सेंटर में ले जाके दिखाना पड़ेगा। बहुत मतलब झंझट है। इधर देखो इधर प्रॉब्लम, उधर देखो उधर प्रॉब्लम। ये है मौसम का हाल। तो देखते हैं थोड़ी देर इंतजार करके, अगर क्लाइमेट अच्छा रहा, वेदर अच्छा रहा तो फिर जाएंगे। तो गाइस मैं अभी पापा को लेके जा रहा हूँ। अकेले जाने में बोरिंग लग रहा था, तो मैं बाइक ठीक कराने जा रहा हूँ। अभी बारिश तो, मौसम तो ऐसे क्लाउडी क्लाउडी है। तो अभी फोन किया मैंने, जिनके पास ठीक कराऊंगा तो वहां जाके दिखाता हूँ। तो आ गया, मैं पहुंच गया। तो फाइनली आज काम होगा, इतने दिनों से तो नहीं हो रहा था। आज बारिश का टाइम है, मौसम भी क्लाउडी क्लाउडी है, तो आ गया बादल ला के यहाँ पे। तो ये एक बाइक देख रहा है, उसके बाद ये मेरा बाइक देखेंगे। कितना काला इंजन ऑयल निकला है, बहुत दिनों बाद करवाया ना। तो फाइनली मेरा काम शुरू हो चुका है। इंजन ऑयल, पुराना इंजन ऑयल अभी चेंज करने वाले हैं। उसके बाद चेंज होगा। उसके बाद ब्रेक शू देखेंगे, फिर ब्रेक लीवर भी थोड़ा नीचे जाता है, वो भी ठीक करेंगे। अभी ब्रेक शू चेक कर रहे हैं। ब्रेक शू मोटामोटी ऐसे मौसम तो आज बहुत क्लाउडी है, बारिश भी हो रहा है थोड़ा थोड़ा। आज के मौसम का हाल है ये। बारिश का बूंद थोड़ा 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 कर, पूरा दिन सुबह से ही बारिश था। इधर पापा बैठे हैं। ये पापा बैठे हैं इधर। तो पापा को तो घर जाके पूजा भी करना होता है। अब पता नहीं टाइम कितना होता है, अभी तो 4 बज गया। घर जाते जाते देखते हैं, क्योंकि वापस से पूजा करना पड़ेगा पापा को। ब्रेक शू अभी ये है, ब्रेक शू का हाल। मैं एक टिफिन के दुकान में आया हूँ अभी, टिफिन देखने क्या चाय वाय मिलता है क्या नहीं। अंकल चाटा आसनिको चा चा। तो कुछ नहीं है यहाँ पे, चाय भी नहीं है, टिफिन भी नहीं है, कुछ भी नहीं है। बहुत अच्छे से काम हो रहा है। पूजा से पहले बाइक टिप टॉप रहना चाहिए हर किसी का। अकेले घूमो या गर्लफ्रेंड को लेके घूमो, कोई फ़र्क नहीं पड़ता, लेकिन अपना व्हीकल एकदम टिप टॉप रहना चाहिए। यह है बादल दा, जो कि पहले रॉयल एनफील्ड सर्विस सेंटर में काम करते थे, अभी खुद का ही एक शॉप खोल लिया। जिसको भी आना हो अपना एनफील्ड लेके बादल दा के पास आ सकता है। अच्छे से ग्रीस लगा रहे हैं अभी। ये एबीएस खोल के, मतलब ब्रेक का जो शू है, ब्रेक शू चेक कर रहे थे। ब्रेक शू ठीक है, एबीएस भी ठीक है।
अभी चेन चेंज करना होगा और फिर ब्रेक लीवर, जो पीछे का ब्रेक लीवर, रेयर ब्रेक लीवर थोड़ा ऊपर उठाना पड़ेगा, उसके लिए बकेट लगाना पड़ेगा, बकेट चेंज करना पड़ेगा। और फिर ऑयल फिल्टर तो कंपलसरी है। तो अभी चेन चेंज होने वाला है, नया चेन लेके आ गया। ये है नया चेन। इसका इसका प्राइस है 900 रुपये। अभी चेन खोलेंगे। अभी लगा लेंगे नया चेन, पुराना वाला खोल के। ये नया चेन। अब ये वाला लगाएंगे, पुराना वाला रिप्लेस करके। लगा रहे हैं धीरे धीरे नया वाला चेन। अब बारी है नया चेन लॉक लगाने की। लाइन ले जो वाशिंग। चेन लॉक भी अच्छे से लगा लिया। पापा भी देखने आए आज तो मेरे साथ। मैं ही लेके आया पापा को, क्योंकि मैंने बोला अकेले जाने में अच्छा नहीं लग रहा, चलो पापा मेरे साथ चलते हैं। अभी पीछे का ब्रेक लीवर चेंज होगा, चेंज मतलब ये बकेट लगाएगा। ज़्यादा नीचे जाता है ब्रेक जब लगाता हूँ, तो इसलिए थोड़ा ऊपर उठाएंगे। ये वाला रियर ब्रेक का बकेट ये चेंज करना पड़ेगा। ये है ऑयल फिल्टर। इसका प्राइस 80 रुपीज़। और फिर ये है इंजन ऑयल रॉयल एनफील्ड का। इसका प्राइस है 1050। यहाँ पे इंजन ऑयल ट्रांसफ़र हो रहा है, अभी इंजन के अंदर जाएगा। और ये है ऑयल फिल्टर।
ये है बकेट, ये भी चेंज करना होगा। ये 300 रुपये है। और ये क्या है, देखिए था, ब्रेक ऑयल। ये है ब्रेक ऑयल 125। अभी बकेट लगा रहे हैं नीचे। अभी जा रहा है ब्रेक ऑयल। तो पाइप से पीछे का ब्रेक ऑयल निकाल रहे हैं ये वाला भी चेंज करना पड़ेगा। ये वाला भी चेंज होगा। अब ये नया वाला फुट रेस्ट लग रहा है इधर। ये वाला पुराना वाला रिप्लेस हो गया अभी। तो मेरा बाइक पूरा ओके हो गया। ये दुकान है भगवान ठाकुर चौमनी में, इस तरफ जाता है क्या जानी बोलते, भूल गया। तो ये है बादलदा का दुकान। बादलदा का है, ये है बादलदा। बादलदा तुम्हारा दुकान कौन जगह एग्जैक्टली है? शर्मा रहे बोलने से। ठीक है चलो चलते हैं घर, लेट हो गया बहुत। तो गाइस फाइनली आ गया घर पे। बाइक पूरा मक्खन जैसा चल रहा है। अभी बहुत दिनों से सर्विसिंग नहीं हुआ था, मतलब अभी ठीक है और चलाने में भी बहुत मज़ा आ रहा है। तो अभी घर आया, फ्रेश व्रेश हो जाते हैं अच्छे से और उसके बाद चाय वाय पियेंगे, फिर डिनर विनर करेंगे। तो अभी थोड़ा फ्रेश होके स्नैक्स खाएंगे। तो गाइस अभी अभी आया घर पे। पापा को तो अभी नहा के मंदिर में जाना होगा पूजा देने, क्योंकि आज लेट हो गया आने में। अभी बज गया 7 बज गया, अभी पूजा देंगे, वरना तो 5:30-6 बजे पूजा दे देते। आज मेरे साथ थे तो इसलिए टाइमली नहीं हो पाया। बाइक ठीक करने में 2-3 घंटा लग गया। तो अभी आया घर पे, पापा अभी नहा के मंदिर जाएंगे, पूजा देंगे। तो तब तक मैं भी फ्रेश हो जाता हूँ। कुछ खाने के लिए है या चाय वाय है, देखते हैं क्या पी सकते हैं, क्या खा सकते हैं। तो चलो। तो गाइस मैं अभी फ्रेश होके आया, फोन वोन चलाया थोड़ी देर। तो अभी थोड़ी देर बाद डिनर कर लेंगे। तो डिनर करके फोन देख के थोड़ा फिर सो जाएंगे। तो चलो गाइस आज का ब्लॉग यही एंड करते हैं। तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट ब्लॉग में। अगर मेरा वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कमेंट शेयर एंड चैनल को सब्सक्राइब कर देना दोस्तों। तब तक के लिए टाटा, गुड नाइट, टेक केयर।